हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेक हेल्थ में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ टोरेक्स बीआर सिरप के बारे में। यानी कि यह टर्की फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा पैकिंग किया गया है और काफ़ी इफेक्टिव और काफ़ी मार्केट में बिकने वाली मेडिसिन है। तो चलिए इसके बारे में आज बेसिक्स नॉलेज लेते हैं कि इनको इस्तेमाल कैसे करना चाहिए, किन किन प्रॉब्लम होने पे आप टोरेक्स बीआर सिरप का इस्तेमाल करते हैं और इसका क्या डोजेज है और इसको लेने से पहले क्या आपको सावधानी बरतनी चाहिए। तो चलिए टाइम को बिना डिले करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखें कि टोरेक्स बीआर जो सिरप है वह टर्की फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया गया है, जिसका इस्तेमाल मुख्य तौर पे खांसी के लिए किया जाता है। अन्य इस्तेमाल इसका जैसे कि खांसी, दम्मा, सीओपीडी, गले में दर्द, ब्रोंकाइटिस, सांस लेने में प्रॉब्लम, गले में खराश और खांसी की वजह से जो आपके जो गले में स्वेलिंग की प्रॉब्लम होती है उसे ट्रीट करने के लिए आप टोरेक्स बीआर सिरप का इस्तेमाल करते हैं। वहीं बात करेंगे इस सिरप को इस्तेमाल करने से जो इसमें कंपोजिशन डाला गया है, जो इसमें डाला गया है टर्बुटालिन सल्फेट, प्रोनहेक्सिन और ग्वालिफेनेसिन डाला गया है, जो कि अलग अलग मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन सी कंपोजिशन किन प्रॉब्लम को सॉल्व करती है। तो ही बात करेंगे ब्रोनहेक्सिन, जो हमारे गले में म्यूकस होती है उसे यह पतला करके उसे बाहर करता है। यानी म्यूकस जो होते हैं जमे हुए रहते हैं उसे यह थीन करती है और उसे बाहर निकालती है। वही बात करेंगे ग्वालिफेनेसिन की बात करेंगे तो वही इसकी सेम वर्क है, जैसे कि जो हमारे गले में म्यूकस होती है उसे यह निकालती है। और टर्बुटालिन की बात करेंगे तो ये जो हमारे गले में जो नली होती है उसे यह रिलैक्स करता है। यानी कि जब खांसी होती है तो आपकी जो गले होते हैं उसमें जो छोटी सी नली होती है उसे यह रिलैक्स करता है, जो कि जिससे आपको बार बार खांसी की प्रॉब्लम होती है उसे यह रोकती है। यानी कि उसे रिलैक्स करने के बाद जो आपकी खांसी की प्रॉब्लम बार बार कभी कभी होती है कि लगातार आपको यानी कि रेगुलर खांसी की प्रॉब्लम होने लगती है, उसे यह ठीक करती है। तो आप देखेंगे कि टोरेक्स बीआर सिरप को इस्तेमाल करने से क्या कुछ आपको साइड इफेक्ट भी देखने को मिलता है या नहीं। तो टोरेक्स बीआर सिरप को इस्तेमाल करने के बाद कुछ लोगों में देखा गया है जैसे कि मतली या उल्टी, अपच और दस्त, डेजीनेस जैसे कि चक्कर थोड़ा आ सकते हैं, सिर में दर्द, नींद भी आ सकते हैं, पेट में दर्द और स्किन पे रैशेस जो रेशे होते हैं वो आ सकते हैं आपको। तो अब देखेंगे कि इसको लेने से पहले आपको क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए। तो अगर आप टोरेक्स बीआर सिरप का इस्तेमाल अल्कोहल के साथ करते हैं तो बिल्कुल इसको अवॉइड करें। और जैसे अगर आपको इसमें कोई भी कंपोजिशन से एलर्जिक है तो आप इस सिरप को लेने से पहले आपको किसी डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, या तो आपको एलर्जिक है तो आप इस सिरप का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। वहीं बात करेंगे कि अगर आप एक प्रेग्नेंट लेडीज हैं तो आपको इस सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, या आप ब्रेस्ट फीडिंग करने वाले यानी बच्चों को दूध पिलाने वाले हैं तो भी आपको इसको लेने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट अवश्य करना चाहिए। वहीं इसकी डोज के बारे में बात करेंगे तो डोज ऐसी पॉसिबल नहीं होती है बताना, क्योंकि आपको जो वेट होती है या आपको कितने दिनों से खांसी की प्रॉब्लम है या आपकी कितने उम्र है उसके अनुसार डोज तय किया जाता है, जो कि आपको कोई डॉक्टर्स ही बताएंगे कि कितना डोज लेना है। तो मैं डोज के बारे में नहीं बताऊंगा और इसे जो डॉक्टर के निगरानी में लेनी है। और कंपनी की तरफ से कुछ वायरिंग दी गई है कि यह शेड्यूल एच ड्रग है, प्रिस्क्रिप्शन पत्र पे लेने वाली है, यानी विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आप इसे नहीं यूज कर सकते हैं। वहीं आप सेक वेल बिफोर यूज दिया गया है, जो कि आपको इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह से हिला करके इस्तेमाल करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि मैं कोई भी मेडिसिन सजेस्ट नहीं करता हूं, केवल और केवल जानकारी पर्पस के लिए आप तक वीडियो लेकर आता हूं। तो अगर आपको कोई भी सिरप का इस्तेमाल करना हो तो आपको किसी डॉक्टर से कंसल्ट करके ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि बिना डॉक्टर के आप कोई मेडिसिन नहीं ले सकते हैं। तो किसी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप से आसानी से आपको अवेलेबल मिल जाएगा, तो आप कहीं से भी ले सकते हैं डॉक्टर की निगरानी में। तो अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी, यूजफुल लगी होगी, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट और फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।